3 बजे भोर हरिया में, 3 बजे भोर हरिया में, देवघर नगरिया जाके पलान बनैनी रात के अनहरिया में है, रात के अनहरिया में जलवा ढारते ललुआ छोड़। 3 बजे भोर हरिया में जलवा ढारते रजवा छोड़ा। 3 बजे भोर हरिया में दिन भर गांजा पी के जाइब देवघर नगरिया में, जाइब देवघर नगरिया में, जाइब देवघर नगरिया में जलवा चढ़ते राज्य सवा छोड़ा। 3 बजे भोर हरिया में आगे जलवा चढ़ते जितवा छोड़ा। 3 बजे भोर हरिया में कांवर की नाला जाई चल के गोहा बाजारिया में, चल के गोहा बाजारिया में, चल के गोहा बाजारिया में जलवा चढ़ता पपुआ छोड़ा। 3 बजे भोर हरिया में जलवा चढ़ता नीति सवा छोड़ा। 3 बजे भोर हरिया में सुल्तानपुर से जला भरब जाइब देवघर नगरिया में, जाइब देवघर नगरिया में जलवा चढ़ते चंदन बिहरिया। 3 बजे भोर हरिया में जलवा चढ़ते रंजनवा छोड़ा। 3 बजे भोर हरिया में देवघर नगरिया जाके पलान बनैनी रात के अनहरिया में हगे, रात के अनहरिया में जलवा चढ़ते सुनीलवा छोड़ा। 3 बजे भोर हरिया में जलवा चढ़ते पंकजवा छोड़ा। 3 बजे भोर हरिया में। हाय दोस्तों, हाय, हम लोग 2 भाई हैं, हम दोस्त हैं। हम ग्राम पोस्ट शंकर डे और अपना बोलिए। राजकुमार राठौर, दाऊद नगर पुरानी शहर मेरा घर है। कहते हैं राजा बाबू। राजा बाबू, हमारे नाम है चंदन बिहारी। अभी हम लोग कहाँ पे हैं? अभी बेंगलोर में है। ये सब सावन से पहले थोड़ा ट्राई कर रहे हैं। अगर अच्छा लगे अच्छा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अब इतना हमारे प्यारे दुलार जो है आप ही लोग से मिल सकता है। जो गलती हो तो क्षमा करें हमारे भैया। ठीक, जय हिंद। ओके।